फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए जेब्रॉनिक्स का K35 मॉडल जो कीबोर्ड आती है, ठीक है, जो चीप एंड बेस्ट है। ये ऑनलाइन मार्केट में वैसे अमेज़ॉन पे 260 या 290 मिलते हैं, बट मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से लिया है, ठीक है, जो मुझे 220 रुपये में मिले हैं, 220 में मिले हैं। तो ये बढ़िया ही है, फीचर्स इसके सब ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हैं ये यूज़ करना अपने लैपटॉप कंप्यूटर के लिए, तो ये आप लोग बाई कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, ठीक है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, इसकी फंक्शंस हैं। पहला यूवी कोटेड कीज़ हैं, ठीक है, 106 कीज़ हैं टोटल, ठीक है। प्ले एंड प्लग ईजी है, यूएसबी इंटरफेस का है, और इसमें सबसे खासियत है कि इसमें रुपी की, ठीक है, यहाँ शो कर रहा है, ये आती है। इसमें पीछे कुछ है, जेब्रॉनिक्स K35 यूएसबी कीबोर्ड, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं। वेट 368 ग्राम है ओनली, ठीक है। ये इसके इंस्ट्रक्शंस है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये हैं जेब्रॉनिक्स, जो कि लोकल मार्केट में मुझे 220 रुपये में ही मिले। हो सकता है आपको 230 240 अलग अलग जगह के अलग अलग मार्केट के अनुसार है। तो देखिए, ये इसमें एक नॉर्मल सा डब्बा आता है, ठीक है, लोकल मार्केट से मैंने लिया था ना एक्चुअली। तो फ्रेंड्स, इसमें ये एक मामूली सा पॉलीथीन आती है, ठीक है। ये प्लास्टिक का बहुत ही स्लिम है, बहुत ही स्लिम कीबोर्ड है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग। इसमें स्टैंड भी दिया हुआ है, डबल स्टैंड, ये ठीक है। इसके थ्रू आप लोग यूज़ कर सकते हैं। 1.2 मीटर फ्रेंड्स इसकी यूएसबी केबल की वायर है, ठीक है। 1.2 मीटर की, थोड़ी छोटी है बट ठीक है। 220 में और क्या चाहिए हमें, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स नम लॉक, कैप्स लॉक के यहाँ पे शो इंडिकेटर दिया हुआ है, ठीक है। ये नम पैड भी दिया हुआ है, फुल लेंथ कीबोर्ड है जिसमें नम पैड भी है, ठीक है। इसकी बस ये कह सकते हैं थोड़ी क्वालिटी जो है, प्लास्टिक क्वालिटी थोड़ी सी डाउन है। जो 1000 1500 जो बढ़िया सी आती है, कॉर्डसेल वगैरह की आती है, वो वैसे तो मिलने की नहीं है, लेकिन हाँ बढ़िया है जो भी है, ठीक है। तो ये थी आज की कीबोर्ड जेब्रॉनिक्स K35, ठीक है, इसका रिव्यू। वीडियो अगर पसंद आया हो फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। फिर